हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है इस नए कैंपिंग वीडियो में। यहाँ हम लोग आए हैं अभी, मैं, मेरा भाई और मेरे मामा का बेटा, यहाँ पिकनिक मनाने के लिए। यहाँ अभी हम गाड़ी से सामान जो है वो अनलोड कर रहे हैं, उसके बाद चलेंगे अपने लोकेशन पे। तो गाइस अभी ये लोकेशन हम लोग को पसंद आया है। यहाँ पर पानी भी पास में ही है। यहाँ पर हम अपना टेंट लगाएंगे। ये यहाँ पर पानी पास में ही है। हेलो गाइस, ये हम लोग सामान ले आए हैं और ये जो नीले टी शर्ट में है वो मेरा भाई है, जो कि आज का कैमरामैन है। और वो है बंटी, मेरे मामा का बेटा। उसका नाम नीरज है, हम लोग घर में बंटी बोलते हैं। और ये मेरा भाई अमन। चलो बाहर बैठो। तो गाइस अभी हम लोग का टेंट जो है वो फिक्स हो चुका है। अभी अब हम लोग को सिर्फ दो काम करना है, एक आग जलाना है और उसके लिए हम लोग जा रहे हैं, मैं और बंटी, लकड़ी के लेने। और यहाँ पास मेरा भाई जो है चूल्हा बनाने का काम करेगा, यहाँ आसपास पत्थर ढूंढ के। चलो गाइस चलते हैं। गाइस ये जंगल है तो यहाँ लकड़ी की कमी नहीं होना चाहिए, लेकिन ये एक पिकनिक स्पॉट भी है, इसीलिए यहाँ लकड़ी जनरली मिलता नहीं है यहाँ आसपास में। बाकी दूसरे जगह तो मिल जाता है। अभी शाम होने वाला ही है, शाम को अभी 5:30 बज चुके हैं और अभी जो है दिन छोटा होता है, जिसके कारण रात जल्दी हो जाएगा। जैसा कि मैंने बताया था, ये पिकनिक स्पॉट होने के कारण अभी लकड़ी हम लोग को मिल नहीं पा रहा है और काफ़ी अंधेरा भी हो चुका है अभी।
और ये काफ़ी घना जंगल है। यहाँ भालू का खतरा है। तो गाइस यहाँ पर हमने आग जला लिया है और यहाँ पर कटिंग हो रहा है, अभी हमारा बनने वाला है। हेलो गाइस, अभी बनने वाला है आलू चाप, जिसमें हम डालेंगे पनीर के साथ में। हमारे यहाँ इसे आलू गुंडा करते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं। फिलहाल अभी हमारा आलू जो है उबलने के लिए यहाँ पर पानी गर्म कर चुके हैं। सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं यहाँ पर मिर्ची। भाई चम्मच देना। मट्टी में टमाटर डाल दो, चटनी बनाएंगे उसका। कटिंग कर दो सभी। तो गाइस यहाँ पर हम लोग टमाटर को ऑयल में फ्राई कर रहे हैं। इसका हम लोग बनाएंगे जो हमारा आलू चाप है उसके लिए चटनी। मस्त जो इसका जो स्टीम में है इसमें बढ़िया सा नरम हो जाएगा इससे। ये गाइस सबसे पहले हम लोग डालते हैं यहाँ पर सरसों। तेल थोड़ा ज़्यादा हो गया है लेकिन कोई बात नहीं, इसमें चलता है। काफ़ी सारी हरी मिर्ची, काफ़ी सारा प्याज, अब इसको अच्छे से फ्राई करते हैं। गाइस सॉरी, यहाँ पर लाइट का थोड़ा शॉर्टेज हो चुका है। हम लोग जो लाइट का जो थैला है उसी को ही भूल गए। अभी मोबाइल के लाइट में काम चलाना पड़ रहा है। कोई बात नहीं, अभी स्टार्टिंग है, थोड़ा सपोर्ट करिएगा। आप लोग जैसा प्यार दिखाएंगे उस हिसाब से हमारे पास लाइट भी आ जाएगा धीरे से। स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची तो मैंने डाल दिया है ऑलरेडी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, और यहाँ पर मैं टेस्ट के लिए डाल रहा हूँ थोड़ा सा चिकन मसाला। मसाला को बढ़िया से यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं। थोड़ा सा मसाला को भूनने देते हैं, उसके बाद इसमें डालेंगे आलू। फिर थोड़ा देर बाद हमारा मसाला जो है तैयार हो जाएगा। ये हमारा आलू तैयार हो चुका है। ये हमारा मसाला रेडी हो चुका है यहाँ पर। अब इसको निकाल लेते हैं।
पर हम लोग का बेसन का बैटर बन रहा है। पर पनीर का हम लोग साइज काट लिए हैं और उसके बीच में आलू का जो मसाला है उसको इसमें भर दे रहे हैं। फिर उसके बाद उसको बेसन के बैटर में डालेंगे। फिर उसके बाद उसको हम लोग डालेंगे तेल में। ये हमारा इसको हम लोग अच्छे से कोटिंग कर ले रहे हैं। गाइस ये हमारा पहला बैच जो है रेडी हो चुका है। पनीर एक्सपायर होने के कारण ये भी एक्सपायर बन चुका है। हेलो गाइस, तो ये हमारा बन गया। अभी इसको टेस्ट करके देखते हैं। पास आ जा कैमरामैन, हमारे बंटी भाई। ये देखिए गाइस, काफ़ी सॉफ्ट बना है, पूरा मसालेदार। ट्राई करके देखते हैं कैसे बना है। गाइस, काफ़ी अच्छा लग रहा है। जंगल या कैंपिंग में आके अगर कोई से भी खाना बनाओगे तो कैसा भी बने अच्छा ही लगता है। ये हमारा दूसरा राउंड भी तैयार हो चुका है यहाँ पर। चलो गाइस, तो थोड़ी देर बाद मिलते हैं। अभी हम लोग इसको बनाते जाते हैं और खाते जाते हैं, एंजॉय करते हैं। ऐसा करने के बाद अभी आ गए हैं चावल धोने के लिए यहाँ पर नदी किनारे। चावल चढ़ा दिया है, अभी हमारा चावल बन रहा है। और बंटी भाई का कॉल आ गया है। अरे पिकनिक मना, मेरे भाई अभी भी नाश्ता कर ही रहा है। हाँ गाइस, अभी हम लोग का बन रहा है चावल। तब तक हम यहाँ पर टाइम पास के लिए चल रहे हैं काट। ये कोई गलत मत सोचना, क्योंकि ये टाइम पास के लिए है, कोई पैसा वैसा यहाँ नहीं लग रहा है। हम लोग का बनने जा रहा है पनीर का सब्जी। और यहाँ पर हम लोग स्पीकर भी लेके आए हैं जिसमें हम लोग सुन रहे हैं यहाँ पर गाना। मिर्ची और प्याज हम लोग डाल लेते हैं। गरम मसाला, धनिया पाउडर, यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं, थोड़ा चिपक रहा है। अच्छे से हिला दो उसको, थोड़ा सा उबाल आने दो, फिर टमाटर डाल दो। टमाटर डालता है हमारे बंटी भाई। हिला दो उसको। नमक डाल दो, नमक। कम, बस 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 बस। चलो हिला दो उसको।
किसी चीज़ में ढक दो यार। वो जो चावल का प्लेट है उसी में ढक दो। हाँ, चावल के प्लेट में ढक दो उसको। ये बात। और वो जो हमारा ग्रेवी जो है थोड़ा देर में रेडी हो जाएगा। और आज हमारा खाना थोड़ा जल्दी बन गया, अभी तो सिर्फ 8:30 बजा हुआ है। अभी हमारा काट चल रहा है, अभी इधर हमारा काट चल ही रहा है। एक साइड में हमारा खाना भी बन रहा है। बंटी भाई सीख रहे हैं कि पनीर मसाला कैसे बनाते हैं। इधर से डायरेक्शन भी चल रहा है कैसे बनाना है। पनीर का सब्जी बन के रेडी हो गया है। अब थोड़ा देर में ये हल्का सा थोड़ा और सुखाना है, फिर उसके बाद खाना वाना खाएंगे हम लोग। गाइस तो यहाँ पर हमारा थाली रेडी हो रहा है। सबसे पहले आगे यहाँ पर चावल, उसके साथ में ये पनीर की सब्जी। काफ़ी पनीर है इसमें। अभी गर्मा गर्म खा लेते हैं, अभी ठंडी का समय चल रहा है, खाना बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो चलिएगा, इस खाने के बाद मिलते हैं। तो इन्हें बनाया है खाना, कैसा बना है गजब का। पहली बार जिस हिसाब से बंटी भाई ने बनाया उस हिसाब से काफ़ी अच्छा खाना बनाया है। गर्मा गर्म खाने का मजा ही अलग है। कैसा लगा? हेलो गाइस, तो फाइनली हमारा यहाँ पर से कैंपिंग ख़त्म हो गया। अभी टाइम हो रहा है रात का करीबन 11:30 और यहाँ पर हम लोग अभी रुक नहीं सकते क्योंकि यहाँ काफ़ी ज़्यादा जानवर हैं ख़तरनाक, भालू, चीते, जिसके कारण। तो गाइस, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।